हेलो दोस्तों, बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का विषय जो बिगिनर्स लोग होते, नए लोग बाइक सीखने वाले या बाइक चलाना चाहते हैं, सभी को लगता है कि मुझे भी बाइक आनी चाहिए क्योंकि जमाना मॉडर्न जमाने का है। इसके लिए सभी को लगता है कि अपनी भी एक बाइक होनी चाहिए। साइकिल का जमाना तो पुराना हो गया, लेकिन अक्सर देखा जाएगा तो साइकिल अच्छी है, लेकिन नज़दीक के डिस्टेंस के लिए हम लोगों को नज़दीक के डिस्टेंस अगर जाना है, लेकिन दूरी पे जाना है तो बाइक अच्छा है। लेकिन कैसे जमाने के तौर पर जो फैशन है वो अभी कैसे ज़्यादा करके अट्रैक्शन का ज़माना है, तो सभी को लगता है कि अपने पास भी एक बाइक होनी चाहिए, ऐसे लगता है ज़्यादा है। जैसे कि मेरे पास भी पहले साइकिल थी, सबके पास पहले साइकिल ज़्यादा करके होती है, बाद में बाइक लेते ज़्यादा करके। तो इसके बारे में जो बिगिनर लोग हैं उनको बाइक कैसे चलाना है या कितने स्पीड पर चलाना, आज का जो मेन विषय है कौन सा, बिगिनर लोगों को कितने स्पीड पर बाइक चलानी चाहिए। तो इसके बारे में मैं आप लोगों के साथ बात शेयर करना चाहता हूं। तो दोस्तों, आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बाजू में बेल आइकन आएगा उसे प्रेस करें। हाँ, तो चलो आगे चलते हैं। दोस्तों, जो बिगिनर लोग होता है इनको ज्यादा करके कोऑर्डिनेशन नहीं बना पाते। वो लोग किसमें कोऑर्डिनेशन नहीं बना पाते, जैसे कि थ्रोटल है, छोटा बहुत तो एक्सीलेटर, उसे थ्रोटल के नाम से पहचाना जाता है। बहुत जन को पता नहीं रहता है, जो एक्सीलेटर हम लोग रेस देते हैं उसको थ्रोटल के नाम से पहचाना जाता है। वो थ्रोटल और जो क्लच और गियर, ये तीनों का कैसे तालमेल होना चाहिए, यानी कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। कभी उनका यानी कभी क्या क्या करना है, ये सिचुएशन बराबर उनके दिमाग में बैठनी चाहिए। वो तुरंत बैठेगी नहीं ये हिसाब से, तो उनको थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा। यानी बिगिनर लोगों का जो स्पीड होता है वो कैसे करना चाहिए उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो दोस्तों, अभी समझो बिगिनर लोग हैं जो हमेशा चलाते उनके लिए ये वीडियो नहीं है, जो बिगिनर लोग हैं उनके लिए, क्योंकि कितना स्पीड में उन्हें चलाना चाहिए। ज़्यादा करके उनको ज़्यादा स्पीड पे नहीं जाना है, क्योंकि उनको प्रैक्टिस नहीं है, आदत नहीं है। गाड़ी अपनी बाइक कभी भी बीच में भी बन सकती है, गिर भी सकते हैं। अगर उल्टा सुल्टा अगर जो गियर वेयर बैठेगा तो क्लच प्लेट भी जल सकती है, कुछ भी नुकसान हो सकते हैं, या बाई चांस गिर कर एक्सीडेंट भी हो सकते हैं। हाईवे पर तो जाना ही नहीं बिगिनर लोगों ने, ये तो मैं बार बार हर वीडियो में मैं बताने की कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों, बिगिनर लोगों ने क्या करना चाहिए, जो फर्स्ट गियर है, फर्स्ट गियर के ऊपर अगर हम लोग ने बाइक स्टार्ट की, यानी न्यूट्रल पे लेके फर्स्ट गियर के ऊपर अगर बाइक हम लोगों ने स्टार्ट की, तो उसके बाद जो सेकंड गियर हम लोग जाते हैं वो थोड़ा स्पीड जाके बाद में सेकंड गियर चेंज करना है। बिगिनर लोगों ने ज़्यादा कर सेकंड या थर्ड गियर में गाड़ी चलाने का है, फोर्थ या टॉप गियर पे नहीं जाना है, यानी जाने की कोशिश नहीं करने है, क्योंकि हैबिट नहीं होते ज़्यादा करके, उनको मालूमात नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, तो कुछ भी हो सकता है ज़्यादा करके। क्योंकि जो बाइक है वो कैसे नॉन लिविंग थिंग्स है, हम लोग लिविंग चीज, हम लोग को दिमाग है, बाइक को दिमाग नहीं है। बाइक हम लोग कैसे हैंडल करके उससे ऊपर चलती है ना दोस्तों। तो दोस्तों, बिगिनर लोगों ने जो न्यूट्रल पे गाड़ी स्टार्ट करने के बाद जो फर्स्ट गियर पे लेके, यानी फर्स्ट गियर काय के लिए होता है, सिर्फ थोड़े सा आगे जाने के लिए। हम लोग थोड़े से डिस्टेंस अगर आगे जाने के बाद फिर हम लोगों को सेकंड गियर जाना है, लेकिन रेस देना है। उसके बाद थ्रोटल बंद करके क्लच पकड़ के हम लोगों को क्या करना है, गियर सेकंड गियर में डाल के आगे जाना है। उसके बाद जैसे आप लोगों के हिसाब से अगर और जाना चाहते तो थर्ड गियर में, लेकिन मैं राय देना चाहता हूँ, बार बार कहता हूँ, जो बिगिनर लोग रहते हैं जो शुरुआती में बाइक चलाना चाहते हैं, वो सेकंड या थर्ड गियर तक ही अपनी लिमिटेशन रखे, उसके ज़्यादा जाने की कोशिश ना करें। जैसे उनको एक्सपीरियंस आते जाएगा, ज़्यादा बाइक चलाते रहेगा, एक्सपीरियंस आते रहेगा, अपने आप आते जाएगा, बाद में फोर्थ गियर या फिफ्थ गियर या टॉप गियर वो लोग जा सकते, स्पीड में भी जा सकते हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा करके कितना स्पीड होना चाहिए वो भी मैं आप लोगों, जैसे फर्स्ट गियर बोले तो सिर्फ स्टार्ट करने के लिए होता है, ज़्यादा गियर 5 या 10 हम लोग स्पीड में चले गए, फर्स्ट गियर में जाए, ज़्यादा कर 10 भी नहीं, 5 या 7 स्पीड में हम लोग चले गए। लेकिन सेकंड गियर जाने के बाद बिगिनर लोगों ने ज़्यादा करके 15 या ज़्यादा से ज़्यादा 20 इतना स्पीड पे चलना है सेकंड गियर पे। हाँ, बिगिनर लोगों ने, क्योंकि ज़्यादा करोगे तो इसमें क्या होगा, गाड़ी आवाज़ करेगी, क्योंकि जो थ्रोटल और क्लच इनका गियर का अगर कोऑर्डिनेशन नहीं होने वाला है, तो बाद में आवाज़ नहीं करती, तो फिर आप क्लच अपनी ओर ओढ़ के थर्ड गियर डाल के, लेकिन उस समय थ्रोटल बंद होना चाहिए। तो बाद में थर्ड गियर डालने के बाद धीरे धीरे क्लच खोल के फिर एक्सीलेटर दे के फिर थर्ड गियर में जाना चाहिए। तो थर्ड गियर में भी बिगिनर लोगों ने ज़्यादा करके 40 या 45 ये स्पीड से ज़्यादा नहीं जाने, ज़्यादा से ज़्यादा 50
50 स्पीड, उससे आगे ज़्यादा स्पीड में नहीं चलाए। मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करता हूँ पहले प्रैक्टिस करो, उसके बाद ही 50 के ज़्यादा स्पीड में जाने की कोशिश करो फोर्थ गियर वगैरह डालने के बाद। लेकिन शुरुआती तौर पर बिगिनर लोगों ने ऐसी कोशिश नहीं करने का, यानी थोड़ा सब्र का फल मीठा होता है, ये जो हम लोग कहते हैं ना, तो इस हिसाब से थोड़ा प्रैक्टिस करो, 1 महीना 2 महीना, तुरंत स्पीड जाने की कोशिश ना करें। अपना दोस्त स्पीड में जाता है ऐसे करता है, लेकिन अपन नहीं करने है, वैसे नहीं करना है। गाड़ी का भी नुकसान हो जाएगा, कभी एक्सीडेंट भी हो सकता है, अपने को भी ज़्यादा चोट आ सकते हैं, मार लग सकता है। तो ये हिसाब से यहाँ पर दोस्तों मैं रुक नहीं जाना चाहता हूँ, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा होएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो फिर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ में सब्सक्राइब करें चैनल को। आपने मेरा वीडियो देखा, थैंक यू।